दोस्तों नमस्कार। आज बहुत तकलीफ की बात है कि आज एक हमारा मित्र जो हमारे मित्र का मित्र था आज इस दुनिया में नहीं है, जिसका नाम सबको जानते हैं, छोटू और आरती की कहानी। वो कहानी नहीं, दरअसल सच्चाई है, जिस सच्चाई से मैं आपको आज पर्दा उठाना चाहता हूँ उसका। वो लड़का उस लड़की से बेइंतहा मोहब्बत करता था और उस मोहब्बत में परिणाम बस एक ही मिला, मौत। होता है मरने वालों की आखिरी इच्छा पूछी जाती है और उनका कोई इच्छा नहीं पूछा गया, डायरेक्ट उसको मौत के घाट उतार दिया गया। रात भर पीट पीट कर सुबह उसकी हत्या कर दी गई। उसके बदले में बस यही लोगों से और खास करके मुख्यमंत्री बिहार के हमारे नीतीश कुमार जी, उनसे निवेदन करना चाहते हैं, हम शिवेश मिश्रा लोक गायक आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि आप इस केस को जल्द से जल्द, जितने आरोपी हैं उनको सख्त से सख्त सजा दीजिए, ताकि ऐसा करने में दूसरे की रूह कांप जाए, जो भी ऐसा सोचता हो। वो इंसान बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा था। एक बार मेरे से बात भी हुई थी उसकी, मैं जब अररिया प्रोग्राम में गया था तो उनसे हमारी बात हुई थी। संजीव हैं हमारे मित्र, उनके माध्यम से। तो वो बहुत ही अच्छे, नेक दिल और बहुत प्यार से हमसे मैथिली में बात किए थे कि भैया प्रोग्राम है तो हमारा जरूर बजे अब हमें अब। तो बहुत प्यारा इंसान था वो। अपने गर्लफ्रेंड से बात किया था रात के लगभग 11 बजे के आसपास, और उसमें उन्होंने क्या बात किया वो सबको पता है, सारे लोग रिकॉर्डिंग सुन चुके हैं। आज बस मैं एक ही विनती करना चाहता हूं कि आरती को न्याय मिलना चाहिए, चाहे जैसे भी हो, सख्त सजा उस लड़के को मिलना चाहिए जो उसके घर वाले ने उस लड़के को मारा है। और सबसे बड़ा बात कि वो इंसान सबके दिलों का प्यारा था, सबका राज दुलारा था, अपने पिता का बहुत प्यारा था। आखिर क्या गलती हुई थी उससे कि उसको मार दिया गया? आप उसको सजा देकर छोड़ देते। मारने का हक आपको किसने दिया? भगवान ने, यमराज ने, या प्रशासन ने, या यहाँ की सरकार ने? किसने आदेश दिया था आपको? और वो भी आप चुपके से मारे हैं। आप लोग मर्द नहीं नामर्द हैं जिन्होंने मारा है उसको। मर्द वो होते हैं जो सामने बोल कर करते हैं, पीछे से वार नहीं करते हैं। आपने उस बच्चे को बुलाकर और जबरन उसकी हत्या की। इसकी सजा तो प्रशासन देगी ही देगी, आपके पूरे पुश्त को इसकी सजा मिलेगी, और आपके आने वाले हर एक पुश्त को याद रखेगी ये बात कि किसी का हत्या करने का परिणाम क्या होता है। जो इंसान हत्या करता है उसकी भी हत्या होती है, ये दुनिया की सच्चाई। जो जैसे करेगा उसको यहीं भरना पड़ेगा, क्योंकि भगवान के लाठी में आवाज नहीं होती। एक गीत, हम तो चूंकि कलाकार हैं, हमने रिकॉर्डिंग सुना, बहुत तकलीफ हुई। लगभग आज से जनवरी में बात हुई थी हमारी छोटू से, संजीव जी के माध्यम से। तो बहुत प्यारे संजीव जी, उनके अच्छे मित्र हैं, और उन्होंने कहा था कि छोटू जी से बात करिए भैया, बहुत अच्छे इंसान है ये। और उन्होंने कहा था कि भैया एक गाना आप बनाइएगा जो हमारे और आरती के लिए हो। तो हमने कहा था कि छोटू जी हम जरूर बनाएंगे उस गीत को। तो भैया हम उनसे बहुत प्यार करते हैं, बेइंतहा मोहब्बत करते हैं उनसे, और उनके लिए दुनिया की किसी भी हद को पार कर सकते हैं। उन्होंने ये बात कहा था, मुझे याद है आज भी, आज से 5 महीना पहले, 6 महीना पहले, जनवरी में। ये नहीं पता कि तारीख क्या था, लेकिन उसने मुझे कहा था कि भैया एक गीत ऐसा बनाइए जो कि हम दोनों को एक कर दे। और उन्होंने कहा था कि भैया आपने गीत गाया था, बहुत प्यारा गीत था वो गीत था, हमने गाया था वो गीत। वो मैं बहुत सुनता हूँ और आरती को भी सुनाता हूँ, सबको बताता हूँ। वो गीत था, जो मेरी रूह को चैन दे, प्यार दे, वो खुशी बन गए हो तुम, जिंदगी बन गए हो तुम।
हमारी गाने की इच्छा नहीं हो पा रही, क्योंकि ये बहुत बड़ा सवाल है। मैंने उनसे 10 मिनट बात किया था, मात्र 10 मिनट, और वो 10 मिनट मुझे 10 दिन तक झकझोर के रखा है कि आखिर मैंने क्यों नहीं गीत गाया उनके लिए। आज कुछ नहीं कर पा रहा हूं यहां से। और अभी आरती बेचारी बस एक ही चीज गा रही होगी, मुझे ऐसा लगता है। उनका एक ही लफ्ज, एक ही गीत होगा, तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे, तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे, कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे। यही गीत उनके लफ्ज पर होगा, मुझे पता है, क्योंकि जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं पत्थर है, वह कोई और नहीं छोटू है जिसमें आरती का प्यार नहीं। अफसोस है इस बात का कि आज मेरे साथ मेरा भाई छोटू नहीं रहा। मैं वो दिन याद करता हूं कि छोटू ने मुझे फोन किया था संजीत जी के माध्यम से, बड़े अच्छे से बेचारा बात किया कि सर आपका कार्यक्रम बहुत अच्छा लगता है, आप YouTube पर आते हैं तो आपका वीडियो सबसे पहले देखते हैं। और जानते हैं, उसने कहा था एक गीत भैया आप जरूर गाइएगा हमारे लिए एक मंच पर, और वीडियो हम पूरा शेयर करेंगे उसको। वो गाना था, हमको बोला था कि वो हमारे और आरती के लिए होगा, कि तुझे प्यार करते करते मेरी उम्र बीत जाए, तुझे प्यार करते करते मेरी उम्र बीत जाए, मुझे मौत भी जो आए हो, मुझे मौत भी जो आए तेरी बाजुओं में आए, तुझे प्यार करते करते मेरी उम्र बीत जाए। और ये हो नहीं पाया। दरअसल मौत के वक्त भी आरती को दूसरे कमरे में बंद कर दिया गया था और इसकी जान ले ली गई थी। तो मैं तो बस प्रशासन से यही कहूंगा और उन सभी प्यार करने वालों से यही कहूंगा कि जो लोग प्यार को नहीं मानते हैं वो लोग प्यार को माने। प्यार सच्चा है, प्यार पवित्र है। ये तो अच्छी बात थी, उसको झूठ बोलकर बुलाया गया कि आओ भाभी बुला रही है, और बेचारी उसने झूठ थोड़े ना कहा, तो भाभी ने कहा कि आप बुलाइए। सही में वो प्लानिंग भाभी करके रखी थी और उस भाभी को सख्त से सख्त चुड़ैलिया को सजा मिलना चाहिए। उस चुड़ैल को झोंटा पकड़ के पुलिस प्रशासन मारे, कम से कम 20 साल की सजा दे, तब उसको समझ में आएगा किसी को मारने का अधिकार तुमको नहीं है, ऊपर वाले को है मात्र अधिकार मारने का। और वो चुड़ैलिया बुला के उसको और धोखे से मरवा दी। बेवकूफ औरत। लक्ष्मी बन के पूजी जाती है हमारे भारत में औरत, पता है तुमको? लक्ष्मी बन के बेटी का रूप होती है औरत, मां का रूप होती है औरत, बहन का रूप होती है औरत, और तुमने सारे चीजों को नाश कर दिया। हाय रे कुलच्छनी, कितना अच्छा आदमी था वो। तुम क्या जानती हो उसके दर्द को? मेरे से जब बात किया ना वो, मेरा दिल पसीज गया कि यार इतना प्यार करने वाला। बहुत प्यार करता था वो आरती से, और मुझे वो दिन याद आता है तो मैं खुद से तरस खाता हूं कि यार बेकार हो गया ये। ऐसे प्यार करने वाले को जुदा नहीं करना चाहिए, ऐसे प्यार करने वाले को मिलाना चाहिए, और तुमने जुदा कर दिया। मैं पुलिस प्रशासन और वहां के थाना प्रभारी के साथ साथ वहां के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, बिहार के आईपीएस अधिकारी, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, सबों से हाथ जोड़कर विनती करूंगा कि उस महिला के साथ साथ उस पूरे घर वाले पर ऐसा मुकदमा होना चाहिए, ऐसा मुकदमा कि 20 साल तक कोई पहाड़ का रुख न देख पाए, केवल आसमान को देख पाए, वो भी जेल से।
और ये वीडियो सच तक न्यूज के माध्यम से आपके बीच ला रहा हूं मैं। मनीष कश्यप भैया इस सच तक न्यूज के कर्णधार हैं। मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। ये आखिरी सच जो मुझे छोटू जी ने बताया था कि मैं बहुत प्यार करता हूं, और उनके साथ क्या क्या हुआ वो सारे लोग जानते हैं। वहां के लोगों ने मुझे भी बताया कि भैया उसके साथ क्या हुआ, मैं बता नहीं सकता हूं। आज आरती से बस एक ही बात कहूंगा, बहन मैं तुम्हारे साथ हूं, तुम घबराना नहीं। तुम्हारे पीछे पूरा सारा जमाना है, कलाकार से लेके, इंडस्ट्री से लेके, न्यूज चैनल से लेके, थाना से लेके, बिहार के तमाम नेता, तमाम मुख्यमंत्री पद के लोग, सब लोग तुम्हारे साथ हैं। तुम घबराना नहीं। अगर तुम घबरा जाओगी तो हम लोग टूट जाएंगे, अगर बहन घबरा जाएगी तो भाई टूट जाएगा। तो मेरी बहन मैं तुम्हारे साथ हूं और तुम्हें बहुत जल्द न्याय मिलेगा। हम लोग लड़ेंगे तुम्हारे लिए, हमारी पूरी बिहार की टीम लड़ेगी तुम्हारे लिए और तुमको न्याय दिला कर रहेगी। और तुम ये मत समझना कि तुम अकेली हो, हम सब तुम्हारे साथ हैं, क्योंकि जिसका कोई नहीं उसका ऊपर वाला होता है। सभी लोगों को बस एक ही बात कहना चाहेंगे कि मुश्किल नहीं है कुछ भी अगर ठान लीजिए। आरती के लिए मुश्किल नहीं है कुछ भी अगर ठान लीजिए। बस एक बार हम लोगों का कहा आरती के लिए मान लीजिए। और एक बात लास्ट में, एक गाना जो मुझे कहा था वो छोटू कि शिवेश भैया वो गाना गाइएगा जो हम एक दूसरे के लिए गा सके, दोनों हम और आरती। हमने कहा कौन सा गाना? तो भैया एक ऐसा बोलबम में गाना आए तो जरूर गाइएगा। हमने कहा कौन सा गाना बताइएगा? तो भैया ऐसा जो वो हमको दुल्हा मान ले और हम उसको दुल्हन मान ले, वो गाना। तो मैंने एक गाना गाया इस बार। भले आज छोटू नहीं है हमारे बीच, आरती है, छोटू की यादें हमेशा रहेगी हमारे साथ। और मैंने वो गाना गाया उसके लिए। पहले लड़की बोलती है, आरती बोलती है कि आवेदन जमा करे आईनी, निवेदन पकड़ी विचार, लग जाए हमारो हर दिए बाबा, कबले रही कुआं। फिर लड़का छोटू बोलता कि आवेदन जमा करे आईनी, निवेदन पकड़ी विचार, त लग जाए हमारो हर दिए बाबा, कबले रही कुआं। फिर आरती बोलती कि फूल मांगी ना बाहर मांगी। फिर छोटू बोलते कि फूल मांगी ना बाहर मांगे। आरती कि बाबा हो दुल्हवा छोटू जैसन मांगे। तो फिर छोटू बाबू बोलते कि बाबा हो दुल्हनिया आरती जैसन मांगे। गाना लाए। छोटू बोला, हम पूछे छोटू आप क्या करना चाहते हैं? तो भैया हम कुछ ऐसा काम करना चाहते हैं जिससे हमारे माता पिता का नाम रोशन हो। हम बोले नाम रोशन करने के लिए तो रंगदार भी बन सकते हैं आप। बोले भैया मन में रखिए कि रंगदार हैं तो रंगदार हैं, अच्छा मानिए तो अच्छा है, रंगदार खराब थोड़े होता है। हमको बता रहे थे वो। आज वो दिन याद आता है, वो रात याद आती है। बहुत अफसोस होता है इस बात से कि वो इंसान बहुत प्यारा था, सबका राज दुलारा था, हमारे बीच नहीं है आज वो। उस दोस्त के लिए बस हम नमन करते हैं आपको दोस्त। आपके जैसे प्यार करने वाले तो पहले होते थे, हीर रांझा लैला मजनू सोनी महिवाल। आज कम प्यार करने वाले आपके जैसे भाई हैं। आपको सैल्यूट है शिवेश मिश्रा की ओर से। और ये गाना मैंने बनाया है, बाबा हो दुल्हवा रंगदार मांगी, केवल आरती के लिए बनाया था, लेकिन आज आरती अकेले हो गई। मैं बहन माफी चाहता हूं, तुम्हारा प्यार तुमको बीच में ही छोड़कर चला गया। आप लोग वीडियो को शेयर करिएगा और इसलिए शेयर करिएगा कि इस लड़के को इस लड़के के लिए लड़की को न्याय मिलना चाहिए। उसके पूरे परिवार को बर्बाद कर देना चाहिए, नस्तो नाबूद कर देना चाहिए। बस और कुछ नहीं बोल पाएंगे हम। आप सभी को प्रणाम, आप सभी से विदा लेते हैं। आप लोग वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा।
हर हर महादेव।